यह लड़की इन पंडित जी को पीछे से अंडा फेंक कर मार देती है। फिर पंडित जी कहते हैं, तुमने ऐसा क्यों किया? लड़की, तुमने बहुत बड़ा पाप किया है। तभी वहां पर दूसरा व्यक्ति आ जाता है और कहता है, पंडित जी, यहां पर आने में इतनी देर क्यों लगा दी आपने? तब पंडित जी सब कुछ उसे बताने ही लगते हैं। तब उसी समय वहां लड़की वापस आ जाती है और वह अपने हाथों में पॉलीथीन की थैली लेकर आती है। पंडित जी कहते हैं, तुम इसमें क्या लेकर आए हो? कौन सा पाप करना चाहती हो? तो पंडित जी उसको खोलकर देखते हैं तो उसमें फूल निकलते हैं जो पंडित जी के हाथों से वहां पर गिर गए थे। पंडित जी फिर कहते हैं, तुमने ऐसा क्यों किया था? तब लड़की बोलती है, मैंने आपको नहीं, उस चोर को अंडा मारा था जो आपके अंदर से चोरी करने वाला था।